अरे भैया हेलो। हाँ मम्मी, नहीं मैं भैंसों को नहला रहा हूँ, घर पे हूँ, भैंसों को नहला रहा हूँ मम्मी मैं। हाँ 2 नहलाई, तीसरी पे नंबर है अब। अरे मम्मी नहीं, कौन कह रहा है मॉल आया हूँ? अरे भैया झूठ बोलते हैं, वो खुद गए हैं मॉल अपनी गर्लफ्रेंड के साथ। लो भैंसों की आवाज़ सुन लो। हाँ सुन ली? कौन सी बताना? हाँ ये चंपा है। हाँ हाँ ये चंपा है। किसकी सुनाऊँ? हैं? हेलो। अच्छा सुशीला की सुनाऊँ? लो आ गई। हाँ अब मम्मी नहलाने तो डिस्टर्ब मत करो। हाँ अब नहला रहा हूँ। हाँ अच्छे से नहला दूँगा। हाँ बकरी को भी नहला दूँगा। मम्मी मैं बहुत बिजी हूँ। गोबर मत कर देना भैया। हाँ गोबर मत कर देना बस। नहीं मम्मी, वो बकरी है, वो आदमी का आवाज़ निकाल लेती ना कभी कभी, तो उनने बोल दिया गोबर मत कर देना। हाँ टाइम से मतलब गोबर उठा के डाल दूंगा, सारा साफ़ कर दूंगा। हाँ टाइम से मत लो आप, टेंशन मत लो, मैं हूँ ना, मैं गोबर सारा उठा दूंगा मम्मी। हाँ हेलो पायल, मैं कह रहा था तेरा बॉयफ्रेंड तेरी मम्मी के साथ मॉल आया हुआ है। हाँ नहीं चल तो ऐसे रहे, ऐसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हाथ में हाथ डाल के देख ले तू। हाँ मैंने तो पिज़्ज़ा खाते हुए देखे थे, चिपक के बैठे थे। हाँ देख ले, तेरी मम्मी दारू भी पीती है, उसको दारू ना पिला दें कहीं, वैसे ही 70 वाला पीती है, महंगा भी नहीं पीती। तू आ जा, चेक कर लियो, मैं उन पर नजर रखता हूँ, वो कहाँ आ रहे हैं कहाँ नहीं। बता पिज़्ज़ा छिना लूँ उनसे? नहीं उनने ऑनियन वाला लिया है, मैं ऑनियन नहीं खाता। हैं? नहीं मैं नहीं खाता ऑनियन वाला, तू आजा, तू खा लियो। देख तेरी मम्मी ने तेरा BF छीन लिया तेरे से, तेरी मम्मी तेरी अपनी नहीं हुई। बता, और तेरे ऐसा ना हो पापा का भी किसी से चल रहा हो। आजकल दुनिया में किसी का नहीं पता कौन कब बदल जाए, एक मैं ही हूँ बस तेरा, देख ले। उधर तेरा BF भी गया, तेरी मम्मी भी गई, मैं तो कह रहा हूँ पापा से बोल दियो, तू भी डंडा तैयार रखियो अपने BF के लिए, और तेरे पापा अपनी मम्मी के लिए तैयार रखेंगे। अंकल को भी लेके आ, है ना? बीच में मैं हूँ ना तेरा साथ देने के लिए, टेंशन क्यों ले रही है? हाँ कहाँ जा रही है गाँव? फिर दोबारा आना पड़ेगा। ये बन है क्या? नीचे चले गए अभी तो। यार लिफ्ट नहीं करेगा क्या? चले जाता है यार। यार क्यों करो भाई? चल नहीं अभी यहीं पे बैठे थे। बाहर को चला जा। तो
को ये कैल्शियम पिला रहा सबसे अनलिमिट हो रहा है काम। सेंटर भरना पड़ेगा। क्या खा के आ गया पालक नहीं आ गई मम्मी ने भाई। पालक खाए आज पालक खा के आए क्या भाई? पालक खा जाती है। क्या भैया? नहीं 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 बस भाई चल रही है भैया, चली रही है वो। ये बढ़िया खा रही है।